अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मेन करना तो ठीक ठाक हो सके। अज थोड़े वास्ते लेके आया MF 240 ट्रैक्टर फॉर सेल। इधर रिव्यू कराने ते मालका ने फोन नंबर देने आया तो उनकी कीमत भी दसने आ जी। बाकी टायर वेख सकते हो जी, ते रिम वगैरह वेख लिया जी, बेहतरीन कंडीशन है पहने। बाकी चेस कलर वेख सकते हो जी, ये भी चंगा पिया। मॉडल 93 बेहतरीन कंडीशन है, परकन इंजन है। बाकी ब्रेक का क्लच ओके थे, गेयर सब बिल्कुल बेआवाज़ है, कोई आवाज़ नहीं गड्डी है। बाकी शो थोड़ी यकीनी सामने पई है, शो भी बेहतरीन हालत पई है मॉडल के हिसाब नाल। बाकी सेल्फ स्टार्ट गड्डी है, बेहतरीन कंडीशन खलोती है, साफ सुथरी। अगले टायर वगैरह वेख सकते हो जी, ये चंगे पहने। बाकी अगले रिम्बा तो कोई शावर वगैरह किया गया, बाकी जानवन खलोता। टोटल वैलिडिटी बेहतरीन कंडीशन है। बाकी अगली लाइट वगैरह तो नज़र मार ले, कागज वगैरह क्लियर है, कापी वगैरह बनी हुई है। बाकी दूसरी साइड वाले आ जाने तो दूसरी साइड वाले नज़र मार सकते हो जी, तसली नाल चेक कर सकते हो जी। बाकी वेख सकते हो सलाफ तो नज़र मार सकते हो, सलाफ बेहतरीन है। बाकी ब्रेक वगैरह कम कर दी हैं, कितों लीकेज वगैरह कोई नहीं, साफ सुथरी खलोती है गड्डी। लोकेशन मियाँ वाली दी है, मियाँ वाले च ट्रैक्टर मौजूद है। तो डिमांड की गल की जाए तो डिमांड 3.5 लाख रुपया। मौके तो थोड़े ने प्यार मुहब्बत भी लाजमी किया जासी जी। तो नंबर लिख सकते हो जी, 0305 63 43 568। इस नंबर पर रब्ता कर लवे जी। दूसरा नंबर 0344 31 66 373। इस नंबर पर तुम रब्ता कर सकते हो। अगर कोई भाई ये गड्डी लेना चाहता हो तो रब्ता कर सकता है जी। तो बाकी मकैनिकल फिट हिच वगैरह का नहीं लगी हुई। बाकी लिंक वगैरह बेहतरीन पे, साफ सुथरी हैं। टायर भी गुजारे लगते चंगे पहने जी। डिमांड की तो दस दी है, लोकेशन तो दस दी। अगर जो भाई साढ़े चैनल तो नवे हैं, साढ़े चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लवे ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके जी। बाकी गड्डी के सारे तो विखा दिता है, हम तो कोई तस्वीरें तसली करनी नहीं तो कर सकते हो जी। ये तस्वीरें गड्डी दियाँ बेहतरीन कंडीशन पे ने, तस्वीरें चंगियाँ, गड्डी भी चंगी देख सकते हो जी। सारी तस्वीरें तसली कर सकते हो जी। बाकी तो साड़ी मेहनत चंगी लगे तो साड़ी वीडियो लाइक कर दिता करो जी। अब मिलते हैं किसी और वीडियो, आप दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।